दोस्तों इन भैया को टॉय वाली चीजें बनाना बहुत ही ज्यादा पसंद है। तो ये भैया एक लकड़ी को लेकर एक गन बनाने लगता है। ये भैया इस लकड़ी को गन के आकार में लाने के बाद फिर गन के आगे वाले हिस्से को फिट करने के लिए आगे वाला हिस्सा बना लेता है। फिर एक बम्बू से आगे वाला हिस्सा बनाने के बाद उसमें ड्रिल मशीन से छेद कर देता है और बम्बू से आगे वाले हिस्से को फिट करने के बाद उसके बीच में एक कट लगा देता है और उसमें लगने वाले सभी छोटे छोटे पार्ट्स को लगा देते हैं और उसमें बुलेट घुसाने वाले हिस्से को ड्रिल मशीन से छेद कर देता है। फिर उसमें ट्रिगर को भी लगा देता है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहता हूँ, मेरा ये चैनल बहुत ही ज्यादा डाउन हो गया है, तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारा चैनल बहुत ही जल्दी ग्रो हो सके। तो फाइनली इस भैया का शॉटगन बनके तैयार हो जाता है और भैया